अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, बाबा अब्दुर्रहमान कैटल एंड गोट फार्म पे खुश आमदीद। आज हमारे पास एक भाई भी आए हैं। आज जैन जट एडवोकेट, वो कुछ जानवर सेल करने परचेज़ करने के लिए आए हैं। उन्हें कुछ जानवर पसंद आए हैं, उन्होंने आज विज़िट किया हमारे फार्म पे। आपकी उनसे बात भी करवाते हैं, पूछते हैं उनसे कि उन्हें कैसे लगे हैं जानवर और कैसा लगा सेटअप। अस्सलाम वालेकुम जैन भाई, क्या हाल है? कैसी तबीयत है? बेहतरीन माशा। जैन भाई, कैसा लगा फार्म आपको? ये बहुत अच्छा लगा। ये पिछले कुछ दिनों से मैं सोच रहा था कि ना मैं विज़िट करूं बाबा अब्दुर्रहमान कोट फार्म, और बड़ी खुशी हुई यहाँ आके। कैसे जानवर हैं फार्म पे, कैसे हैं? बहुत अच्छे दूध के जानवर भी अवेलेबल हैं, कट्टे बच्चे भी अवेलेबल हैं। आपको वो सारा विजिट करवाते हैं। बकरियां कैसी लगी आपको? बहुत अच्छी माशाल्लाह, ये दिल खुश हुआ जी देख। अच्छा, आप जिक्र कर रहे थे कुछ कि आपको कुछ जानवर खरीदने भी हैं ईद के लिए। वही बात करने जा रहा हूँ कि यहाँ पे देखे हैं माशाल्लाह, वो बकरा जो देखा था हमने, वो सामने जो है, जी जी, तो वो है, मेरा दिल चाह रहा है कि वो मैं इंशाल्लाह। तो आप पट्ठे कह रहे थे आपने अपने लिए लेके जानी है कोई एक दो? नहीं, पट्टे तो वो बाद की बात है, अभी मैं ईद के लिए जानवर देख रहा हूँ। अच्छा, तो मुझे वो माशाल्लाह वो पसंद आया, वो जो आपका बकरा है जी। तो अब ना इंशाल्लाह बैठ के अब करते हैं जी। प्योर नस्ल है जैन भाई, ये आपको पसंद आएंगे यकीनन। आप देखें इनमें से तो सारा आए हैं, अब देखते हैं कि आप नहीं, आपके साथ इंशाल्लाह पूरी मोहब्बत वाला सिलसिला होगा। आपके साथ अच्छे रेट होंगे, आपको मुनासिब रेट में मिलेंगे। ठीक है, फिर अब देख लेते हैं मज़ीद। देखिए दोस्तों, जैन भाई हमारे यूट्यूब व्यूअर में से ही हैं। ये आज विज़िट करने के लिए आए हैं फार्म पे, इनको जानवर पसंद आए हैं। ये ब्रीड हमारी सेल के लिए नहीं थी, लेकिन क्योंकि इनके साथ ताल्लुक़ बहुत अच्छा प्यार वाला है, तो इन्होंने पसंद किया। बीच में से जानवर इनको सेल करेंगे इंशाल्लाह। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, लाइक कीजिए वीडियो को। ये जानवर है, इनके लिए ये बेहतरीन माहौल है कि इनको खुली चरागाह में छोड़ा जाए। ये अपनी पसंद से जो जड़ी बूटियाँ इनको पसंद होती हैं वो खाएंगी, उससे इनका पेट का निज़ाम बहुत ज़बरदस्त रहता है। ठीक है दोस्तों, तो जैन भाई के साथ डील करते हैं, ज़रा उनको जो जानवर पसंद हैं देखते हैं उनके साथ, और इंशाल्लाह अच्छे रेट्स में। आप लोग भी आएँ, विज़िट करें फार्म पे, जानवर आपको यकीनन पसंद आएंगे। अच्छी नस्ल रखी हुई है ये जानवर, आपको भी हम सेल परचेज़ का यहाँ पे पूरा निज़ाम है। आइए, जानवर बहुत है हमारे पास, आएँ, आपको इंशाल्लाह जानवर पसंद आएंगे। शुक्रिया जी।